यहाँ तो काफी बड़ा क्रैक पड़ गया है। आज घर को थोड़ा ठीक करना होगा। इन सब से काम आराम से हो जाएगा। हाँ, ये यहाँ ठीक से फिट हो जाएगा। धीरे धीरे ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब घर और भी सुंदर लग रहा है। देखो, अब घर कितना प्यारा लग रहा है। आज मैंने सच में अच्छा काम किया है।